हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं क़यामत के दिन अल्लाह ताला अंबिया के लिए नूर के मिंबर बिछाएगा। हर नबी मिंबर पे बैठ जाएगा, हर पैगंबर अलैहिस्सलाम अपने मिंबर पे जलवा फिरोज़ हो जाएंगे, हर पैगंबर। लेकिन हुजूर फरमाते हैं मेरा मिंबर खाली होगा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपका मिंबर क्यों खाली होगा? हुजूर फरमाते हैं मैं मिंबर छोड़ के रब की बारगाह में खड़ा हो जाऊंगा और इस डर से खड़ा हो जाऊंगा कहीं ऐसा ना हो कि मैं जन्नत में चला जाऊं और मेरी उम्मत रह जाए। मैं अपनी उम्मत की सिफारिश करूंगा, रब मेरी उम्मत की सिफारिश कबूल करेगा।